आपको भी मेरी तरह मतलब लॉन्गर बाइक राइड्स और लॉन्ग आवर्स के लिए कहीं बाहर घूमना या फिर कहीं जाना आपको बहुत पसंद है, हमेशा ध्यान रखो कि इससे आपके हेयर फॉल हो सकते हैं। और वो कैसे, मैं आपको बताता हूँ। जब आप हेलमेट लगाते हो तो हेलमेट से क्या होता है, आप लॉन्ग आवर्स के लिए हेलमेट लगाते हो तो वहाँ पे स्वेटिंग ज्यादा होती है, फ्रिक्शन ज्यादा होता है और प्रेशर आपके बालों पे ज्यादा पड़ता है, जिससे कि आपके हेयर फॉल हो सकते हैं। और कई लोगों में तो ये मतलब बहुत इतने ज्यादा हेयर फॉल हो जाते हैं कि उनका स्कैल्प विजिबल भी होने लगता है। सो इस चीज का आप बिल्कुल ध्यान रखो। लॉन्ग आवर्स के लिए आप हेलमेट वगैरह ना पहनो और ये सब बाल को एकदम हेल्दी रखो और वॉश करते रहो, क्योंकि स्वेटिंग वगैरह बहुत ज्यादा होती है तो एक बहुत अच्छा इन्वायरमेंट क्रिएट होता है फंगस के ग्रोथ के लिए।